हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है शिवम और आप देख रहे हैं शिवम ऑटो गैरेज। तो गाइस यार, आज हमारी शॉप पर आई थी स्विफ्ट वीडियो आई जिसकी कंडीशन फ्रंट से बहुत ज्यादा खराब थी क्योंकि इसका एक्सीडेंट हो चुका था। आज के इस वीडियो में हमने इस कार को वापस से पहले जैसा रिपेयर किया है, तो वीडियो को पूरा देखना, बहुत मजेदार वीडियो है।